और इस वक्त मैंने यहाँ पे स्टे किया है। चश्मे की आवाज़ में बेसिकली मुझे यहाँ रुकने पे मजबूर किया। आप ये देखें कि कितना साफ़ शफाफ पानी लग रहा है और इसका बहाव भी तेज़ है। ये अली सोजर से आगे तोलीपीर जाते हुए रास्ते में आता है और मेरा यहाँ से जाने को दिल नहीं कर रहा, लेकिन दिल का क्या करें साहिब जाना तो पड़ेगा, क्योंकि इस वक्त यहाँ पे मैं हूँ और मेरे साथ भी मैं हूँ। आप उस वक्त तक अपने शहर का मौसम एंजॉय कीजिए। मैं आपको यहाँ पे यहाँ के मौसम की ताज़ा सूरत हाल वीडियोज़ के साथ जो है वो पहुँचाता रहूँगा। ये इस वक्त हम तोलीपीर की तरफ जा रहे हैं और रास्ते में अली सोजर का इलाका है और ये बारिश हो गई है और बारिश में ये मंज़र और हसीन हो गया। यहाँ पर रुक के मैंने थोड़ी देर जैकेट पहनी है जिसकी वजह से थोड़ी बचत हो जाए।